चोर सॉक्स चोर हमारा सॉक्स चोर। ये देखो इसका मुंह, इस सॉक्स चोर का मुंह देखो, इस सॉक्स चोर का मुंह। ला दे दे चोर सॉक्स, बस पता नहीं क्या है इसको, हर टाइम छोड़ लेता है, हर टाइम चोर जैसा है। अभी नाच रहा था यहाँ, मैं कह रही हूँ ये क्यों नाच रहा है, क्यों नाच रहा है। इसके हाथ में दोनों, मुंह में दोनों सॉक्स थे और दोनों मुंह में डाल रखे हैं इसने, इस लड़के ने दोनों ले गया है, एक नहीं है इसके मुंह में, इस लड़की के मुंह में। ये चोर हमारा चोर है, ये चोर हमारा, ये चोर है। ये घूमने जाता है, एक दिन घूमने में किसी ने अपने शूज और सॉक्स उतारे थे, उनके भी छोड़ रहा था ना वहां से, उनके सॉक्स ला रहा था घूमने में, किसी ने उतारे थे, वहां हमने कहा उनसे अपने सॉक्स उठा लो, ले जाएगा। ये चोर है, चोर। जा रहे हो, जाओ निकल लो, सीधे निकल लो, सीधे निकल लो यहाँ से, जाओ सीधे जगह भेजो उसको। कैसे सो रहा, कब्जा करके, बदतमीज बच्चा ले। बस कराटे शुरू हो गए। कितने गंदे कराटे लेता है, कल कितने गंदे कराटे ले रहा था। 2-3 दिन पहले ये सोया था मेरे बगल में। अब इसको ये बिल्कुल जस्ट मेरे मतलब जस्ट मेरे बगल में था इसका मुंह। मेरा तकिया रहा था बगल में, दूसरा तकिया रखा था, उसमें मुंह लगा के सोया था। तो देखा मेरे को रात को नींद आई, इतनी जोर से खराटे, इतनी जोर से खराटे, मेरी नींद सो ही नहीं भाई, बताया मैं पूरी रात भर। फिर मैंने इसका सर थोड़ा सा उधर को करा, मैंने कहा अब मैं कैसे सो, मेरे को नींद ही नहीं आई। तब जाके जब इसका मुंह थोड़ा सा उधर को करा मैंने, तब थोड़ा सा दूर से खराटे, और स्टिल ले रहा था बिल्कुल जैसे कि यही रोड खोदता होगा, मजदूरी दिन भर यही करता होगा, ये मजदूर होगा, ये दिन भर मजदूरी करता होगा। हाथ पैर तो ऐसे पंजे के मजदूर जैसे ही हो रहे, मजदूरी करता है, मजदूर। जाओ, तुम्हारे खाने की चीज नहीं है, जाओ अब, जाओ जाओ अब, जाओ घूमी जाओ।